दोस्तों, अभी फ़िलहाल मैं हैदराबाद के करीब हूँ। हैदराबाद रामोजी फिल्म सिटी से पहले खड़ा हुआ हूँ। यहाँ होटल पे बढ़िया सा नाश्ता मिलता। रामोजी से पहले लेफ्ट साइड में नाश्ता वाश्ता कर लिया। जा रहा हूँ हैदराबाद, जा रहा हूँ एनआर कंपनी को जा रहा हूँ। देखते हैं कहाँ लोड पड़ता है। दोस्तों, ये लेफ्ट को जो रोड जा रही, टोल गेट पास करने के बाद मिर्चल जा रही। ये जो राइट को जो रोड जा रही, ये शमशाबाद 16 नंबर बेंगलुरु हाईवे। आपको बम्बई जाना है तो इधर से भी जा सकते हैं आपको दो तरफ से भी जा सकते हैं। बम्बई अगर से उतरना है आपको 3 नंबर हाईवे उतरना है तो लेफ्ट भी जा सकते हैं, राइट भी जा सकते हैं। ठीक है, अभी मैं जा रहा हूँ बेंगलुरु हाईवे उतरना है मेरे को। ठीक है, बेंगलुरु हाईवे पे उतर के थोड़ा पानी उनी डाल लेना है गाड़ी के अंदर। पानी उनी डाल दे के फिर बेंगलुरु की तरफ चलना है। ठीक है दोस्तों, ये बताता हूँ मैं तुम्हारे को बेंगलुरु हैदराबाद आउटर रिंग रोड कैसे है। बढ़िया सा दोस्तों, नींद बेघर से आ रही तो लगा के नहीं सो सकते आप। अगर हद से ज़्यादा अगर नींद आ रही लगा के सो जाओ, बात की बात है। 1000-2000 रुपये का चालन आया परवाने की, सो जाओ, जान से बढ़ के नहीं है।